हमारे पूर्वज यानी होमोसेपियंस का जन्म आज से 3 लाख साल पहले इस धरती पे हुआ था। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि भाई सिर्फ होमोसेपियंस ही इंसान क्यों बन पाए, जानवर क्यों नहीं? क्योंकि जब बाकी जानवर पेड़ों पे रहा करते थे तब होमोसेपियंस पेड़ों को छोड़कर जमीन पे रहने लग गए और वे जानवरों का शिकार करने लग गए, जिससे उनके दिमाग का विकसित होना शुरू हो गया था। और फिर उन्होंने अपने इलाके को छोड़कर बाकी के जगहों में जाना शुरू कर दिया, जिससे उनका शरीर वहाँ के वातावरण में ढल गया था। और फिर उन्होंने आग जलाना और ऐसे कई सारी चीजों को सीख लिया था जो बाकी जानवर नहीं सीख पाए, और धीरे धीरे इवोल्यूशन के चलते होमोसेपियंस इंसानों में विकसित हो गए।